નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આ એક ચિત્ર પાઠ છે એ ચિત્રમાં તમારે શું શું દેખાય છે તે લખવાનું છે કે મા રસોઈ બના રહી હે રસોઈ ઘર કે માં રસોઈ બના રહી હે મા કે પાસે એક ચૂલા પડા હે પર કુકર છે દુસરે ચૂલે પર તવા હે તવા પર રોટી શેક રહી હે માતા રોટી બના રહી હે બનાવી હુઈ પકાવી રોટી एक अलग के बर्तन में इधर आटा है लड़का खाना खा रहा है माँ दादी माँ किताब पढ़ रही है खिड़की के बाहर बादल दिखाई दे रहा है इधर एक डब्बा पड़ा है डब्बे के ऊपर कुछ सब्जियाँ पड़ी है फल पड़े है फल की इसके ऊपर अचार और तेल की बनियां पड़ी हुई है साइड में अलमारी है अलमारी में तेल घी के आखे के डिब्बे है बर्तन है ये तुम्हारे चित्र में जे, जे देखा है तमहार लखवा अब माता रसोई घर में क्या कर रही है तो के माता रसोई घर में रसोई बना रही है दादी माँ क्या कर रही है तो के दादी माँ पुस्तक पढ़ रही है लड़का क्या कर रहा है तो के लड़का खाना खा रहा रसोई uh... घर में कौन कौन से बर्तन होते हैं तो के रसोई घर में कौन कौन रसोई घर में मटका थालिया डिब्बा चम्मच दलिया जार कुकर आदि के बर्तन होते हैं टोकरी में कौन कौन सी सब्जियां और फल है जैसे टोकरी में आलू लोकी भिंडी फुल गोभी अंगूर और सेब आदि फल है अलमारी में क्या कौन कौन से डिब्बे है जो अलमारी में आचा तेल डाल के डिब्बे है आपके रसोई घर में क्या जो है ये इस रसोई घर में नहीं है तो कि हमारे रसोई घर में प्लेटफॉर्म है स्टैंडिंग किचन है प्लेटफॉर्म है पानी का नल है जो इस रसोई घर में नहीं है માતા કહા બેઠી છે તો કે માતા ગેસ કે ચૂહે ચૂલ્ કે પાસ બેઠી હે અહીંયા જે ચિત્ર આપ્યા છે જે ચિત્ર આપ્યા છે તે મને તમને જે ગમતું હોય તેની સામે ખરું કરવાનું અને ના ગમતું હોય તેની સામે ખોટું કરવાનું પહેલાં તમારે અહીંયા એના નામ લખવાના અને ગમતું હોય તો ખરું કરવાનું ના ગમતું હોય તો ખોટું કરવાનું તો કે કરેલા સેબ આમ જલેબી ઓર આઈસ્ક્રીમ કયા ચિત્ર હે તો તમારે જે ગમતું હોય તે ખરું કરજો અને ના ગમતું હોય તેની સામે ખોટું કરજો लेकिन आपकी रसोई घर में पिताजी को और माँ को खाना बनाते हुए देखा होगा तो वो कैसे बनाती है तो के बेसन के पकोड़े बेसन के पकोड़े कैसे बनते हैं तो कर कर तल कर बनते हैं गेहूं की रोटी कैसे बनती है तो क्या सेक कर बनती है दूध में से चाय कैसे बनती है तो के उबाल कर बनती है बीजा प्रश्न चौथा प्रश्न मैं खावा खाली मां बना कि बीजापन बनावी सके तो कि खाना केवल माँ नहीं बना सकती पिताजी भाई भाभी बहन को भी खाना बना सकते हैं अँ तुम्हारे कहानी इतने के वार्ता चित्र आपे तो यहाँ पर तुम्हारे वार्ता बनावा थे जैसे है ना एक किसान थे किसान के बच्चे थे वो बहुत आलसी थे वो कुछ भी काम नहीं करते थे इसीलिए उनको चिंता हुई उसने समझने समझाने के लिए बहुत कोशिश की लेकिन बच्चे समझते नहीं थे एक दिन उसको एक उपाय उसने कहा कि ये लकड़ी लो और एक एक लकड़ी तोड़ो तो दोनों ने एक एक लकड़ी तोड़ दी और सारी लकड़ी की गठी साथ में दी बोली इसको तोड़ के दिखाओ तो कि इस तो ये टूट नहीं सकते लेकिन साथ में मिलकर कुछ भी काम करोगे तो वो अच्छा ही होगा लेकिन झगड़ते रहोगे तो कुछ भी काम नहीं होगा